अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम रिजवान रफ़ीक है। मैं आयान कैटल फार्म से ताल्लुक़ रखता हूँ। ये मेरा फार्म है और ये मेरे जानवर हैं। हमारा जो कैटल फार्म है वो जमील मेमन कॉलोनी में लोकेटेड है। सारी ब्रीडें मौजूद है हमारे पास। ब्राह्मण भी मौजूद है, चोलिस्तानी भी मौजूद है, नुकरे ब्रीड भी मौजूद हैं। बाकी बछड़ियाँ, कलर वाली बछड़ियाँ भी मौजूद हैं। बहुत सारे हैं। अभी तो सिर्फ हम यहाँ पे 5 एनिमल्स लेकर आए, बाकी और पीछे मौजूद हैं, फार्म पे अवेलेबल हैं फॉर सेल भी। डेल्फा में हमारा ये पहला साल है। यहाँ बहुत अच्छा फील हो रहा है, मतलब जेन्युइन बायर भी आ रहा है और लोग भी इंजॉय कर रहे हैं। और मैं शुक्रिया अदा करूँगा बदर एक्सपो का, जिन्होंने ये इवेंट ऑर्गेनाइज़ कराया। और इसके लिए फैमिलीज़ के लिए बहुत अच्छा मौका है। दूर जाने से बेहतर है आप शहर में नज़दीक ही अपना जानवर परचेज़ कर सकते हैं। मतलब सस्ते से सस्ता जानवर भी मौजूद है यहाँ पर।